संजू भाई आपने कितने बार कर चुके हैं ब्लड डोनेट? तक हो गया है 41 टाइम हो चुका है मेरा ब्लड डोनेशन। 41। भैया क्या बात है, मस्त मस्त लॉइस पड़े हैं 22 इंच 20 इंच। तो दोस्तों गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब लोग? मस्त होंगे और मैं भी बहुत मस्त हूँ। और कल मैं ब्लॉग शूट नहीं कर पाया, कल थोड़ा बिजी था मैं। तो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ मार्केट थोड़ा काम से। पहले मैं जा रहा हूँ डीएम ऑफिस, थोड़ा मेरा एक डॉक्यूमेंट का काम है। संजू भाई के साथ जा रहा हूँ संजू भाई के घर जा रहा हूँ पहले। तो फिर मुझे गाड़ी के टायर चेंज करवाने हैं, थोड़ा टायर फट गया है इसका। और सोनू भाई लॉइस रख रहे पीछे गाड़ी में। तो चलते हैं, आज का दिनचर्या क्या रहता है पूरा व्लॉग शूट करेंगे और जितना भी मौका मिलेगा ऑफिस में भी और वहाँ टायर चेंज करते टाइम भी। तो चलते हैं अभी आराम से, सोनू भाई रख रहे सामान। तो दोस्तों संजू भाई भी आ चुके हैं साथ में और अब चल रहे हैं हम। ये है अपने भाई। वंदे मातरम, जय हिंद, भारत माता की जय। कैसे हैं आप सभी लोग? बढ़िया हैं। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कर रहे, वीडियो को देखते रहे। बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज़ देखने को मिलते रहेंगी आप लोग। और संजू भाई आजकल काम में ज़्यादा ही बिजी रहते हैं अपने ब्लड डोनेट करवाने में। तो लास्ट टाइम उन्होंने मेरे को भी बोला था, बट सॉरी मैं कर नहीं पाया उनके बड़ा बुरा लगा मुझे, क्योंकि मैं था शादी में कहीं दूर। तो संजू भाई वैसे करते रहते हैं। कोई बात नहीं, मौका मिलते रहेगा आपको। तो नेक्स्ट टाइम मौका मिलेगा तो जरूर दूंगा। सबसे ज़्यादा तो ये देंगे इनको ज़्यादा मतलब ब्लड ज़्यादा है इनके अंदर। तो संजू भाई आपने कितने बार कर चुके हैं ब्लड डोनेट? तक हो गया है 41 टाइम हो चुका है मेरा ब्लड डोनेशन। 41 टाइम। हाँ, और अभी हमारे वंदे मातरम ग्रुप के माध्यम से 7,500 बार लगभग लड़कों से ब्लड डोनेशन करवा दिया है। बहुत अच्छी बात है। 198 बार लड़कियों ने ब्लड डोनेट कर दिया है। बहुत अच्छी बात है। मैं आप लोगों को भी ये बताना चाहूँगा कि ब्लड डोनेट करते रहे निस्वार्थ रूप से। और किसी और को भी ज़रूरत हो कभी भी वीडियो के माध्यम से भी हम बता पा रहे कि वो कॉल कर सकता है संजू भाई को एनी टाइम करिएगा। मैं आपको नंबर बता दूंगा इसमें। वंदे मातरम ग्रुप। हाँ, वंदे मातरम ग्रुप रुद्रपुर हमारा नंबर आपको दे दूंगा, नीचे इस पे लिख के दे देंगे। फिर भी आपको बता दूं 9012894847। मैं रिपीट करता हूँ 9012894847। थैंक यू। तो गाइस आप लोग भी हेल्प करिए जितना हो सके आप लोगों से भी। तो अभी चलते हैं संजू भाई, डीएम ऑफिस चलता है पहले। डीएम ऑफिस जा रहे हैं अभी। पहुंच चुके हैं ऑफिस के बाहर जस्ट, और अभी चल रहे गाड़ी से उतर गए भाई लोग। तो चलते हैं अभी आराम से, गाड़ी पार्क लगा दी इधर। और ये है ऑफिस, डीएम ऑफिस इधर गाड़ी पार्क भी। संजू भाई उधर बैठे हैं, तो गाड़ी लॉक कर लेते हैं। तो गाइस इधर से काम वाम ख़त्म करके हम निकल चुके हैं और अब हमें मंडे आना है कुछ काम से। और ये है अपने वहाँ का डीएम ऑफिस, बहुत बड़ा है ये। और उधर है बहुत अच्छी हरियाली बनाई है, तहसीलदार बैठते हैं और बड़ा हरियाली है, बहुत मस्त बना है। तो सामने देख सकते हैं। तो गाइस मैं जलोत्रा टायर्स वाले के वहाँ पहुँच चुका हूँ। तो देखते हैं टायर का क्या रहता है सीन और करते हैं। और ये मेरे जस्ट आगे है शॉप। तो इधर से टायर चेंज करवाए थे मैंने। सोनू भाई पता करने गए, संजू भाई और सोनू भाई। और मैं भी चलता हूँ, पता कर लेते हैं कि क्या होता है। नहीं तो चेंज करवा लेंगे वहीं पे। भैया क्या बात है, मस्त मस्त लॉइस पड़े हैं 22 इंच 20 इंच। और संजू भाई लगे हैं फ़ोन में। तो गाइस इधर अपोलो के टायर थे नहीं, तो अब हम जा रहे खालसा टायर वाले के वहाँ, टायर्स वाले के वहाँ। तो चलते हैं उधर ही चेंज करवा लेंगे, कल पता भी क्या था हम उधर ही। तो गाइस हम पहुँच चुके हैं खालसा टायर्स वाले के पास और इधर बैलेंसिंग का काम होता है। संजू भाई देख रहे घूर घूर के मुझे। इसका तो ना ये वाला टायर है, ये भी सही है ना ये इसके स्टेपनी में पड़ा था। ट्रक वाले साले गाड़ी वो ऊपर पहुंच जाएगी बिल्कुल, है ना भाई? ये टायर कहाँ से लिया? ये नया था ना, ये स्टेपनी टायर होता है ना। पहले सबके पास ही था। हाँ ये रखा था आपने। सेंसर लगे हुए भाई की किस्मत में यहाँ भी कुछ नहीं मिला। भाई भूख के मारे बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, चिढ़ चुके हैं वो बहुत ज़्यादा। तो चलते हैं, देखते हैं आगे जाके कुछ मिल जाए। तो भाई अब ऑर्डर कर लो जल्दी से, भूख के मारे दोनों के हाल बेहाल हो रहे हैं। सोनू भाई तो भाई जल्दी से ऑर्डर कर लेते हैं, फिर खाते हैं आराम से, फिर करते हैं आपसे बात आराम से, फिर चलते हैं वहाँ टायर वाले के पास। 2 छोटू पिज्जा जो भी मंगाना है 2 मंगाइए।
गुस्सा मत हो यार, आ जाएगा। सामने इतना बड़ा कोई बात नहीं, अभी आ जाएगा, रुक जाओ। बस खाने दे रहे मुझे यार ये लस्सी ना कोका कोला पियो, ठंडा हो जाओ। नहीं पिज़्ज़ा भाई हो गया। अब भाई लस्सी लाओ यार, अगला नाराज हो जा रहा है फिर। क्या फायदा तुम लोग पिज़्ज़ा ऐसा खिला रहे हो यार, ऐसे रोक रखे सामने। बस आप पिज़्ज़ा खा लो। बताओ, आप लोग ऐसा खा सकते हो क्या? बताओ, देखो ये इतना टेस्टी, और कोई बोल रहे कि रुक जाओ बोल रहे हैं। कितने लस्सी का आ हो रही है अभी 2 कोका मिनट। कोला पी लो। नहीं हो गया, मैंने खा लिया। चलो भाई हो गया, कैंसिल करो यार। नहीं यार, अरे फिर भी लस्सी नहीं आई यार। भाई मुंह सूख गया मेरा। काट तो लेते धीरे धीरे। खाऊंगा नहीं मैं। क्यों मन को ललचा रहे हो? तो गाइस फाइनली लस्सी आ चुकी है। संजू भाई का मुंह देखो, खुशी के मारे ठिकाने ही नहीं है। वाह, मजा आ गए। तो आराम से खा लेते हैं, फिर करते हैं, फिर चलते हैं उधर टायर वाले के पास। अब आ चुके हैं संजू भाई के प्यारे प्यारे मोमो। दबा के खाओ। बोलो बोलो। तो गाइस अपने गाड़ी अभी 2 मंजिले में चढ़ रखी है ऊपर, है संजू भाई? तो बैलेंसिंग हो रही है अभी। छोटू पिज्जा खा के। तो दोस्तों टायर वायर चेंज करके अब हम निकल रहे हैं। पहले संजू भाई को छोड़ेंगे और फिर चलेंगे अपने घर। भाई को थोड़ा बहुत नींद आ रही है, छोटू मोमो खा के, क्या कौन सा छोटू पिज्जा खा के नींद आ रही है। तो चलते हैं, अभी घर को निकल गए हैं। और ये बड़ा अच्छा पिज्जा वाला है, ये तो देखा ही नहीं। खालसा टायर वाले के वहाँ गए थे हम। अंकल बहुत मस्त थे, अंकल ने अच्छा खासा डिस्काउंट दिया और अच्छी अच्छी एडवाइस भी दी। तो अगली बार जो भी काम होगा यहीं आएंगे गाड़ी के। तो दोस्तों मैं संजू के साथ से उस टाइम घर आ गया था, थोड़ा देर रेस्ट किया। अभी थोड़ा मैं जा रहा हूँ थोड़ा मार्केट में सब्जी लेके, चिकन लेने, क्योंकि अभी दादाजी लोग बोल रहे थे चिकन खाते हैं। तो अभी जा रहे हैं सोनू भाई और मैं सब्जी लेने के लिए मार्केट। तो अभी सोया था मैं, घर आके सो गया, थक गए थे काफ़ी, और पिज़्ज़ा खा लिया था तो थोड़ा पेट में दर्द भी हो गया था। अजीब सा दर्द हुआ। इसमें चीज़ ज़्यादा तो अभी निकल रहे हैं हम मार्केट के लिए। तो मैं आ चुका हूँ घर, सब्जी वब्जी लेके। लेट हो गया थोड़ा, कहीं काम से भी चले गया था। हाथ में रोके हो चुके हैं रेडी पूजा पाठ करके। अभी चाची की आज एनिवर्सरी है। चाचा तो नोएडा में एनिवर्सरी अकेले मना रहे, चाची यहाँ अकेले मनाएगी। वीडियो कॉल का ज़माना है भाई। और ये अभी का किसकी एनिवर्सरी आज? आज इसकी मम्मी की शादी है। क्यों? आपको डेट याद है अपनी एनिवर्सरी आपकी? तो और ये है दादाजी, आप काफी दिनों के बाद वीडियो में देख रहे होंगे। बुबू हाय बोल दो उस हाथ से, इधर को, मेरे को हाय बोलो, सबको हाय बोलो। और बुबू सबको हाय बोल रहे। अम्मा बैठी है और चाची। एनिवर्सरी के दिन चाय पी के कैसा लग रहा है आपको? आज आपके साल कितने दिन हो गए शादी को? कितने साल हो गए? सॉरी 13 साल। आपको इन 13 सालों में कैसा लगा? क्या आप क्या मैसेज देना चाहोगे लोगों को? चाचा के लिए क्या मैसेज देना चाहोगे? कुछ नहीं। खुश है तो आप इनकी हंसी से देख लो कि शादी से कितना खुश है। और वो मेरी मैडम बैठी है उधर। और पूजा अपने लिए। और ये मेरी लिटिल स्वीट सी सिस्टर है, मेरे लिए चाय लेके आई है। ये है मेरी पायल। ये लग गया है केक, और ये है केक कट रहा। अब एनिवर्सरी है बेटा आज। और ये है चाची का एनिवर्सरी केक, और ये है कानू। तो केक कट कर रहे बुआ, ये लोग समीर, ये है, और दादाजी। केक कट हो चुका है चाची का एनिवर्सरी केक। आज का व्लॉग मैं यहीं एंड कर रहा हूँ, और फिर मिलूंगा एक नए व्लॉग के साथ। तो गाइज मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूले।
ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए और मैं अच्छे अच्छे व्लॉग आपके लिए लेके आऊँगा। तो फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।